अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल से नया सिलसिला बला इलाकों पर असर अंदाज होगा, जिसके साथ आज रात को खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाकों में देखने को मिल जाएंगे। इस सिलसिले का सर्कुलेशन वस्ती पंजाब पर बनेगा, जिसको बहर अरब और खलीज बंगाल से नम आलूद हवाओं की मदद हासिल होगी, जिसकी वजह से फ़िज़ा में गैर इस्तेकाम भी देखा जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी मरतूब हवाएँ होंगी, जिसके बायस बाज़ मकामात पर शदीद मौसमी हालात भी पैदा हो सकते हैं। 23 मई तक दो मगरबी सिलसिले यके बाद दीगरे असर अंदाज होंगे। इनकी तफसील लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, लिहाजा वीडियो मुकम्मल देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि आप मौसम की हर बदलती सूरत हाल से आगाह रहें। नाज़रीन, जैसे कि पहले आगाह किया था, जिसका इम्कान भी था, ज़ुल्हिज्जा का चांद कल नज़र आ चुका है और ईद पाकिस्तान में सऊदी अरब के साथ 27 मई को मनाई जाएगी। ज़ुल्हिज्जा का चांद सबको मुबारक हो, और जो मुसलमान मनासिक हज अदा करेंगे, अल्लाह उनकी इबादत और कुर्बानी मंजूर फरमाए और हमारी कुर्बानियों को भी कबूलियत का शर्फ बख्शे, आमीन। बहरहाल नाज़रीन, आइंदा 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, जबकि आज शदीद गर्मी का राज है। जनूबी पंजाब और सिंध में जुनूब की मुतज़िल से तेज़ हवाएँ भी चल रही हैं, जो कल भी चलती रहने की तवक्को है। ये लू का एहसास भी पैदा कर रही हैं। कल से जब मगरबी सिलसिला असर अंदाज होगा, तो गर्मी की शिद्दत में कुछ कमी भी मुतवक्के है, और दर्ज है जो आज मामूल से ज़ायद रिकॉर्ड हो रहे हैं, कल मई के मामूल के दर्ज हरारत के आसपास रिकॉर्ड होंगे। ये रुझान मई के 22 मई तक जारी रहने का इम्कान है। आज रात से 22 मई के दौरान चित्राल, सवात, दीर, बुनीर, शांगला, बटग्राम, कोहिस्तान, हरीपुर, सवाबी, मानसहरा, मलम जब्बा, बाजोड़, महमद और अगजई, तुरखम, पड़ा चिनार, वज़ीरिस्तान में बारिश का इम्कान है, जबकि कल से 22 मई के दौरान तुरखम, पड़ा चिनार के इलाके होंगे। इसके अलावा कोहाट, बन्नू, हंगू, लकी मरवत, टांक, वज़ीरिस्तान, पिशावर और लकी मरवत, नौशहरा, डेरा इस्माइल खान में और गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर में भी बारिश की तवक्को है। बास मकामात पर शदीद मौसमी हालात, तेज़ से शदीद आंधी, शदीद गरज चमक और यालाबारी भी मुतवक्के है, जबकि रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी, अटक, चकवाल, जलहम, गुजरात, गुजरांवाला, मियांवाली, तलगंग, खुशाब में कल और परसों के रोज़ बारिश का इम्कान है। यहाँ पर अगर बादलों में शिद्दत रही तो मज़ीद कुछ नारवाल, सियालकोट तक के इलाकों में भी असरात देखने को मिल जाएंगे, जबकि 21 से 22 मई के दौरान नारवाल, सियालकोट, मंडी, बहाउद्दीन, शेखुपुर, हाफजाबाद, वज़ीराबाद और जिक्र करदा खित्ता पोटहार के तमाम इलाके, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी, गुलियात, मियांवाली, बखर, लिया, तोसा, डेरा गाजी खान में भी बारिश का इम्कान मौजूद है। अगर यहाँ पर शिद्दत रही तो कुछ वस्ती जनूबी पंजाब में भी महदूद मकामात पर बारिश हो सकती है, मगर आंधी के इम्कान पंजाब के अक्सर इलाकों में रहेंगे। खुजार और केथा रेंज में लोकल एक्टिविटी की तवक्को है, जो महदूद बलाई सिंध के इलाकों को भी मुतासर कर सकती है। इसके अलावा योब, शिरानी, बारखान, कोलू, मूसा खेल, हनई, कोयटा और गिरनमा में भी चंद मकामात पर 22 मई तक वक्फे से बारिश का इम्कान है। मुल्क के दीगर वस्ती जनूबी इलाकों में मौसम ज़्यादातर खुश्क रहेगा। कराची समेत सिंध और जनूबी पंजाब में कल भी जुनूब की हवाएँ चलती रहेंगी, जबकि 23 से 27 मई के दौरान दर्ज हरारत में वाज़ह इजाफा होगा और गर्मी की लहर के मुतासर करने के इम्कानात भी मौजूद हैं। ईद के तीनों रोज़ अंतहाई बलाई इलाकों में चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है, मगर वस्ती जनूबी इलाके शदीद गर्म रहने की तवक्को है। नाज़रीन, जून के पहले हफ्ते की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मशरकी मरतूब हवाएँ पाकिस्तान के बलाई और वस्ती इलाकों को मुतासर करती हमें नज़र आ रही हैं, जो मगरबी हवाओं से इश्तराक करके प्री मानसून बारिशों का बायस भी बन सकते हैं। इसमें और ईद के मौसम में अभी बदलाव के 100% इम्कानात मौजूद हैं, क्योंकि ये लॉन्ग रेंज है। लिहाजा रोज़ाना की बुनियाद पर अपडेट रहने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मौसम के मुतालिक कोई सवाल है तो कमेंट करें, जबकि वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।